अल्लाह वरकातु ब्रेक अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन ताहिरीन व अला मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन अम्मा बादु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم انما مثلي ومثل ما بعثني الله به كمثل رجل اتى قوما فقال يا قوم اني رايت الجيش بعيني واني انا النذير العريان فالنجاء فأطاعه طائفة من قومه فأدلجوا فانطلقوا على مهلهم فنجوا وكذبت طائفة منهم فأصبحوا مكانهم فصبحهم الجيش فأهلكهم واجتاحهم فذلك مثل من أطاعني فاتبع ما جئت به ومثل من عصاني وكذب ما جئت به من الحق متفق عليه یہ روایت صحیحین میں ہے بخاری اور مسلم دونوں میں ہے راوی ہیں حضرت سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد نقل فرماتے ہیں حضرت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مثال کے ذریعے اپنی حالت بیان فرمائی کیا فرمایا پہلے اس کا ترجمہ دیکھ لیں فرمایا کہ انما مثلی و مثل ما بعثنی اللہ بہ میری مثال اور اس چیز کی مثال جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا ہے دنیا میں یعنی دین اور شریعت جو مجھ کو ملا ہے تو میری اور دین شریعت جس کو میں لے کر آیا ہوں اس کی مثال ہے کمثل رجل اتا قوما اس شخص کی مثال جو ایک قوم کے پاس آیا اور اس نے قوم سے کہا اے میری قوم رأیت الجیش بعینی میں نے اپنے دونوں آنکھوں سے لشکر کو دیکھا وإنی انا النذیر العریان اور میں بالکل ننگا بے غرض ڈرانے والا ہوں فن نجا ان نجا لہذا تم اپنی نجات کا راستہ تلاش کر لو فاتاہ طائفۃ من قومہ چنانچہ اس کی قوم میں سے ایک جماعت نے ان کی اطاعت کی فادلجوا اور وہ رات کے اول حصے میں ہی چلے گئے اور اطمینان سے چلتے رہے علی محلہم فنجو اور نے نجات پالی وکذب طائفۃ منہم دوسری جماعت نے تکذیب کی انہوں نے مانا نہیں اور وہ اپنے گھروں میں ہی رہے فاصبحوا مکانہم فصبحهم الجیش تو صبح کے وقت لشکر آ گیا فاہلکہم ان کو ہلاک کیا واجتاحہم اور ان کی جھڑی ختم کر دی فذلک مثل من اطاعنی یہی مثال ہے اس شخص کی مثال جس نے میری اطاعت کی اور میری اتباع کی اس چیز کی جو میں لے کر آیا ہوں اس کی اتباع کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور مثال ہے اس شخص کی جس نے میری نافرمانی کی اور تکذیب کی جس شریعت کو میں لے کر آیا ہوں حق اس کی تکذیب کی اس نے اس روایت میں کیا فرمانا چاہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میری مثال اس شخص کی مثال ہے جو اپنی قوم کے پاس آیا اور اس سے کہا اے میری قوم میں نے لشکر دیکھا اہل عرب یہ مختلف قبیلوں میں بٹے ہوئے تھے اور زمین بہت وسیع تھی آبادیاں کم تھیں اکثر قبائل جنگلوں میں ہی رہتے تھے ان کے درمیان میں لڑائیاں بھی ہوتی تھیں ایک قبیلہ دوسرے قبیلے پر حملہ کرتا تھا قرآن پاک میں بھی ہے
والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. فالمغيرات صبح کے معنی آتے ہیں صبح کے وقت میں وہ لوگ جو حملہ کرتے ہیں بستی کے اوپر. عام طور سے جو قبیلہ بڑا ہوتا تھا طاقتور ہوتا تھا وہ چھوٹے چھوٹے قبیلوں پر حملہ کرتا تھا, ان کے صبح کو آتے تھے حملہ کرنے, رات کو آتے تھے چلتے رہتے تھے تو فجر کے بعد جب روشنی ہوتی تو ایک دم حملہ کرتے تھے, ان کے بستروں میں ان کو مارتے تھے, گھروں میں مارتے تھے, بچوں کو مارتے تھے, عورتوں کو مارتے تھے, جوانوں کو مارتے تھے, سبوں کو تہس نہس کر لیتے تھے, اور جو کچھ مال و دولت ان کے پاس ہوتا تھا اس کو لے جاتے تھے اپنے ساتھ, بیڑ ہیں, بکریاں ہیں, اونٹ ہیں, گائے ہیں, جو بھی ہو وہاں اس کو وہ لے جاتے تھے, کچھ نقدی وقدی کپڑے سب. پھر اس کے بعد ان کے گھروں میں آگ لگا دیتے اور چل دیتے تھے بس, تو نہ مکان رہے نہ مکین رہے, کچھ بھی نہیں, قبیلہ ہی ختم سارا ہو گیا. یہ اہل عرب کے یہاں تھا, اکثر لڑائیاں ہوتی رہتی تھیں, کوئی شریعت ہی نہیں تھا, کوئی دین ہی نہیں تھا, کوئی انصاف نہیں تھا. تو اس میں ایسا ہوتا تھا کہ ایک چھوٹی سی بستی ہے اور دوسری بڑی بستی کے انہوں نے ایک لشکر جمع کیا ہے, وہ آ رہے ہیں. تو جس بستی پر ان کو حملہ کرنا ہوتا تھا تو اس کبھی کبھی اس کا ایک فرد اچانک دیکھتا تھا کہ لشکر آ رہا ہے, کسی کام کی وجہ سے ادھر گیا تھا, بکریاں چرا رہا تھا, دیکھا لشکر آ رہا ہے اور یہ لشکر ہماری بستی پر حملہ کرے گا, تو وہ دوڑتا بھاگتا آتا تھا اور اپنی قمیض نکال کے اس کو جو ہے وہ ایک لمبی لکڑی پر لٹکا کے اور آتا تھا اور چیختا تھا چلاتا تھا, تو اپنے بستی میں جو اونچی جگہ ہوتی تھی اس پر چڑھ کے کیوں کرتا تھا, کہتے تھے کہ لوگوں میں نے اپنی آنکھوں سے لشکر دیکھا ہے اور وہ آ رہے ہیں حملہ کرنے کے لیے, چونکہ ہم میں لڑنے کی طاقت نہیں کیا, اس لیے ایک ہی شکل ہے کہ جان بچائیں, کیا جان بچائیں اور اپنے مال مویشیوں کو لے کر چلیں اور بھاگیں. مکانہ تو بہرحال وہیں رہیں گے, جتنا اٹھا سکتے ہیں اٹھا لیں اور جان بچے لاکھوں پائے. تو یہ جو آتا تھا یہ شخص, یہ آتا تھا اپنی قمیض نکال کے یوں کھڑا کرتا تھا. اس سے پہلے ایسا ہوا کہ کسی موقع پر ایک شخص کو پکڑا گیا جس قبیلے پر حملہ کرنا تھا, اس کو دشمن نے کپڑے نکالے اور اس کی خوب پٹائی کی, کسی طرح سے وہ بھاگ کے آیا, چونکہ وہ ننگا تھا اس وقت, تو اس نے چیخنا چلایا کہ دیکھو میرے کپڑے بھی وہ لے گئے ہیں, میرے کپڑے بھی وہ لے گئے ہیں, تو میں سچا ہوں. تو لوگ اس کی تصدیق کرتے تھے, بالکل واقعی اس کے کپڑے بھی چھین لیے گئے ہیں. بعد میں تو ہر ایک کے کپڑے تو نہیں چھینے گئے, البتہ جو کوئی آدمی کوئی ہلاکت خیز چیز دیکھتا تھا اپنی بستی کے لیے کہ ڈاکو آ رہے ہیں اور لشکر آ رہا ہے, تو وہ جان بوجھ کر خود ہی اپنا کپڑا نکالتا تھا, اپنی چادر ہو یا قمیص ہو اس کو لکڑی پر لٹکا کے یوں کھڑا کر کے تھا اور چیختا تھا اور اونچے جگہ پر چڑھتا تھا اور اپنی بستی کے گلی کوچوں میں کہتا تھا کہ بھائی آنا نذیر العریان, نذیر تو نذیر ڈرانے والا, اوریان میں نے ننگا, اب ننگے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بالکل ہی ننگا ہوتا تھا, لیکن ایک کپڑا اٹھا کے لاتا تھا, لوگ اس کی تصدیق کرتے تھے. بعد میں یہ محاورہ بن گیا, محاورہ ہوتا ہے نا, محاورہ بن گیا. تو جو بھی آدمی کوئی کسی مصیبت سے اور کسی ناگہانی آفت سے بچانے کے لیے لوگوں کو متنبع کرتا تھا وہ اپنے آپ کو کہتا تھا میں نذیر العریان ہوں, میں نذیر العریان کا مطلب بے غرض, مجھے کوئی غرض نہیں ہے, اور چونکہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں, اس لیے وہ چیختا تھا چلاتا تھا لوگوں, تو یہ محاورہ بن گیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں اپنی مثال دی دی اس نذیر العریان کے ساتھ کہ وہ شخص جو اپنے آنکھوں سے لشکر دیکھ کے آیا ہے اور بے غرض ہے, کیا صرف ہمدردی ہے کہ اب میری بستی اور میرا خاندان یہ بچ جائے, یہ آ کے آتا ہے, دوڑ کے آتا ہے, بڑی فکر مندی کے ساتھ آتا ہے اور گلیوں میں چکر لگاتا ہے اور آوازیں لگاتا ہے کہ لوگوں نکلو, جلدی چلو, جلدی چلو, یہاں سے بھاگو یہاں سے, اور اپنی جان بچانے کی کوشش کرو. تو اس میں جو ہے وہ کچھ لوگ مانتے ہیں ان کی بات, کچھ لوگ نہیں مانتے ہیں. تو اس میں جو ہے وہ ایک بستی میں ایک شخص گیا, بعض لوگوں نے کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے, یہ وہ لشکر وشکر کچھ نہیں ہے, ارے آرام کر لو, چلو چیختا ہے چل چلانے دو. تو بعض لوگوں نے کہا نہیں یہ تو جھوٹ نہیں بولے گا, تو سچ بول رہا ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ وہ آج رات صبح کوئی حملہ کریں گے. تو
तो बाद लोगों ने कहा कि नहीं, इनकी बात माननी चाहिए। तो वो चले रात के अव्वल हिस्से में ही, मगरिब के बाद ही निकलना शुरू कर दिया, अपने माल मवेशी को लेकर गए और अपने और रात भर आसम से चलते रहे चलते रहे चलते रहे, वो सारे बच गए। उसके बाद जिन लोगों ने उसकी तकजीब की माना नहीं, वो घरों में ही पड़े रहे। सुबह के वक्त वाकई दुश्मन आ गया, लश्कर वाकई आ गया। जाहिर सी बात, जो वहाँ नहीं थे तो उनको क्या करेंगे, कुछ भी नहीं, खाली मकानात थे तो उनको खाली मकान से गरज भी क्या थी, उनको तो माल दौलत से गरज थी। तो जो वहाँ बचे हुए थे तो उनको तह तेग कर दिया, उनके टुकड़े टुकड़े कर दिए सब, तो जड़ ही काट के रख दी, तो कबीला ही ख़त्म हो गया। तो ये फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि लोगों, मेरी मिसाल उसी की मिसाल है, जो कुछ देख के आया है, जो कुछ अपने आँखों से आया, रआइतुल जैश अभी आई नहीं है, और मैंने लश्कर को देखा अपने आँखों से अपने, इसलिए मैं लोगों को समझा रहा हूँ और उनको बता रहा हूँ, मैं मुखलिस हूँ, बेगरज हूँ, मेरी बात मान लो, मेरी तस्दीक कर लो। तो ये आपने मिसाल के जरिए फरमाया, क्या मतलब है, फरमाया कि लोगों, जिस तरह से उस शख्स ने लश्कर को देखा था और लोगों ने, कुछ लोगों ने माना, कुछ ने नहीं माना, जिन्होंने माना उनकी जान बच गई, उनका माल भी बच गया, जिन्होंने नहीं माना वो हलाक कर दिए गए, ऐसे ही मैं जन्नत जहन्नम देख रहा हूँ। क्या जन्नत जहन्नम देख रहा हूँ, ऐसे में फरिश्तों को देख रहा हूँ। और जब आदमी मरता है उसके साथ क्या मामला हो रहा है, उसकी जान कैसे निकाली जाती है, मैं कब्र के अजाब को अपनी आंखों से देख रहा हूँ। बात समझ आ गई। और मेराज में तशरीफ ले गए तो माल जसद खुद मुशाहदा फरमाया, जन्नत में चले आप और जहन्नम को देखा आपने, जहन्नम के अंदर लोगों को देखा जलते हुए, ये सारी चीज़ें आपने देखी, जन्नत भी देख ली कि जन्नत में कैसे मकानात हैं, आराम है, राहत है, ये सारी चीज़ें। वो यह फरमाया कि लोगों, जो मैं देख रहा हूँ वो तुम नहीं देख रहे हो, वो तुम नहीं देख रहे हो, इसे मेरी बात मान लो, मेरी बात, अभी वक्त है, मरने से पहले पहले, मरने से पहले पहले इस्लाम कबूल कर लो, शिर्क कुफुर शराब जुल्म ये सब छोड़ दो और नेक साले मुत्तकी बन जाओ, मेरी बात मान लो, मुझ पर ईमान लाओ। मैं साफ डराने वाला हूँ, मुझे हमदर्दी है, मुझे कोई गरज नहीं है, मुझे आपसे कोई तनख्वाह नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, लेकिन मेरी बात मानो, मुझे हमदर्दी है, मुझे हमदर्दी है, क्योंकि तुम खुद देख लोगे लेकिन उस वक्त वो बचने का कोई मौका नहीं होगा। इसलिए मरने के मरते वक्त तो मलकुल मौत को भी आदमी देख लेता है ना, फरिश्तों को भी देख लेता है, लेकिन उस वक्त क्या फ़ायदा है, मरते वक्त तो फिरौन ने भी तो कलमा पढ़ा था, किस काम का, कारून ने भी तो कलमा पढ़ा था ना, जिन कौमों पर अजाब आ गया आखिरी वक्त में तो सब कलमा पढ़ने लगे। ये तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ कि जब दुश्मन सर पर आ गया, भागने की कोशिश की, आप कहाँ से भागेंगे, भागने का मौका नहीं। भैया आपने फरमाया कि मैं जहन्नम के होलनाक वाक्य देख रहा हूँ, कयामत के खतरनाक मनाजिर मेरे सामने हैं, और मैं दावत लेकर आया हूँ, मैं दावत लेकर आया हूँ कि दीन की दावत लेकर आया हूँ कि बचने की कोशिश कर लो। ये मिसाल के ज़रिए से आप समझाना चाहते थे अपनी उम्मत को। और वो पहाड़ी का वाज तो आपको याद ही होगा ना, उसको कहते हैं पहाड़ी का वाज, क्या बिल्कुल इब्तिदा में आप सफ़ा पर चढ़े। आज तो सफ़ा ज़्यादा ऊंचा नज़र नहीं आता है, क्यों, तो 150-1500 साल के करीब हो गया, सऊदी वालों ने उसके जो है बराई करते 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 सफ़ा मरवा को तो बिल्कुल ही मिटा दिया। क्या मरवा तो बिल्कुल जैसे हमाम है ना, हमाम है ना, ये सुफा सुफा की तरह है, बस सिर्फ निशानात हैं, क्या है निशानात, बीच में इतना सा निशान रखें, बाकी में तो मार्बल लगा हुआ है। हाँ सफ़ा है, सफ़ा, लेकिन जाहिर सी बात है बहुत ऊंचा किया, बहुत ऊंचे किया। आप सफ़ा की पहाड़ी तो है, लेकिन सफ़ा की पहाड़ी के ऊपर स्लैब डाला हुआ है, क्या हुआ है, लिहाजा वो उस अपनी शक्ल में नहीं है, लेकिन जब वो अपनी शक्ल में था वो ऊंचा था। जैसे वहाँ मैदान अहद में जब जाते हैं ज़ियारत करने के लिए, वहाँ शहदाए अहद भी हैं, तो जब उनसे कहा जाता है ये जबल रुमात है, जबल रुमात के माने आते हैं वो पहाड़ जिस पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाज को रखा था कि तुम यहाँ रहो, कि तुम नीचे ना उतरना। तो आज लग रहा है कि ये तो छोटी सी पहाड़ी है क्या, तो उसकी वजह यही है कि उसके किनारों किनारों से भर्ती की गई है, बराई डाल दी गई, उसमें ऊंचा किया गया, रास्ते बनाए गए। क्या जाहिर सी बात है, पहले वो गहरा था, वो बहुत, जब रास्ते बनाए गए और ऊपर उठाया गया उनको,
अब वो पहाड़ उतनी पहाड़ी बड़ी नज़र नहीं आ रही, ऐसे सफ़ा का हाल है। आप सफ़ा पर चढ़े रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपनी कौम को बुलाया, अपनी कौम को तो आवाज़ दे दी, फलां कबीलो, ओ कुरैश, ओ मेरे फूफियो, ओ मेरे चाचा, ओ मेरे आ जाओ, क्या आगे सब, तो सब आगे, क्या बात है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर हैं पहाड़ी पर। आपने फरमाया देखो मैं पहाड़ी पर हूँ, तुम मेरे सामने हो। लोगों ने कहा बिल्कुल, कहा कि मेरी नज़र दोनों जानिब है, आपकी जानिब है जाहिर, तो जो ऊंचाई पर होगा तो इधर भी देखेगा उधर भी देखेगा ना, एक आदमी छत पर है तो वो इधर भी देखेगा इधर भी देखेगा दोनों तरफ। तो कहा मैं पहाड़ी पर हूँ, मैं सामने देखता हूँ, सामने लोग हैं, पीछे भी देखता हूँ, लेकिन आप लोग पीछे को नहीं देखते, क्यों? तुम्हारे सामने पहाड़ी है, तुम्हारे सामने पहाड़ी है, मैं ऊंचाई पर हूँ, मैं ये भी देखता हूँ ये भी देखता हूँ। तो क्या मैं अगर आपसे ये कहूँ कि इस पहाड़ी के पीछे एक लश्कर है बैठा हुआ हथियार बंद, और वो अब उधर से आकर रास्ते से आ जाएंगे जहाँ से भी हमला करेंगे आप पर, तो लोगों क्या तुम मेरी बात मान लोगे? पहले उनसे ये कहलवाया, लोगों ने कहा हम जरूर मानेंगे। क्या कि क्यों मानोगे? कहा हम इसलिए मानेंगे कि आप सादिक हैं, क्या हैं आप सच्चे हैं, 40 साल का तजुर्बा है, कभी भी आपके ज़ुबान मुबारक से झूठ नहीं निकला है, सब लोग तो आपको सादिक और अमीन कहते हैं। कहा कि अच्छा आप मानेंगे मेरी बात, आप मानेंगे मेरी बात? लोगों ने कहा हाँ, क्यों नहीं मानेंगे, हम ज़रूर मानेंगे आपकी बात। तो पहले उनसे तस्दीक करवाई कि इतना एतमाद है आपको मुझ पर? का बिल्कुल एतमाद है, बिल्कुल यकीन है, जो आप फरमाएंगे सही होगा। सुनो तुम्हें सिर्फ दुनिया नज़र आती है क्या? मेरी निगाहों के सामने आखिरत भी है, क्या है? तो जाहिर सी बात है उन्होंने तो आखिरत तो देखी ही नहीं, लेकिन मुझ पर भरोसा कर लो, क्या मैं अल्लाह का नबी हूँ, मुझ पर वही नाजिल होती है, और चूंकि इब्तदाई दौर था, मैं वो चीज़ें देखता हूँ जो चीज़ें तुम नहीं देखते हो, लिहाजा तुम ईमान कबूल कर लो, अल्लाह ताला का वादहु ला शरीक मानो, उसकी इबादत व बंदगी करो, और जो तुम गैरुल्लाह की पूजा करते हो बुत परस्ती होकर इसको छोड़ दो, फलां फलां काम कर लो, आखिर पर यकीन लाओ जन्नत पर और जहन्नम पर, पुलिस रात पर, मैदान मैशर पर। तो ये जो उन्होंने सुना कि ये फरमाते हैं कि ला इलाह इल्लल्लाह, कुलू ला इलाह है, कहो कि कोई इबादत के लायक नहीं सिवाय अल्लाह के, बस इन पर उनको गुस्सा आ गया। तो कुछ लोगों ने तो कुछ भी नहीं कहा, सर झुकाया और चले गए, क्या कुछ लोगों ने। तो उसी मौके पर अबू लहब ने आप बद्दुआ दी थी, बद्दुआ की ना, तब्बल्लक सायर अलयौम अले हाजा जमाता ना, कहने का अच्छा इसीलिए तुमने हमको जमा किया, बहुत गुस्सा आ गया उसको, मतलब ये तो कोई काम, ये तो कोई बात है ही नहीं, हम तो समझे कि कोई हम बात हो, पता नहीं क्या होगा, आप सुना रहे हैं इधर से कि वादो लाशेरी की इबादत करो, बहुत गुस्सा आ गया उसको। बहरहाल तो आपने उस मौके पर फरमाया कि मैं वो चीज़ देखता हूँ जो चीज़ तुम देखते नहीं हो। तो फरमाया कि बस मेरी मिसाल तो ऐसी है कि जो जो चीज़ें लेकर अल्लाह ने मुझे भेजा है यानी शरीयत, तो उस पर ईमान लाओ, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारो, तुम्हें नजात मिलेगी, तुम्हें दोज़ख से नजात मिलेगी, कब्र के अजाब से नजात मिलेगी। फरमाया कि क्योंकि जिस शख्स ने मेरी बात मान ली बिल्कुल वैसा ही है जैसे उस नज़ीरुल उरियान की बात कबीले वालों ने कुछ नहीं मानी, और उनने सच्चा जानकर उसको कहा कि हाँ फिर तो जान बचानी है, उनकी जान भी बच गई, उनका माल भी, और वो निकल गए आगे महफूज जगह में, हलाकत से बच गए। ऐसे फरमाया जिसने मेरी इताअत की, क्या जिसने इताअत की मेरी और मेरी बात मान ली, मेरी तस्दीक की, जैसे मैंने कहा वैसे उसने ज़िंदगी गुजारी, फरमाया कि वो हलाकत से बच गया, हलाकत से दौज़ख के अजाब से बच गया, अल्लाह के गज़ब और कहर से बच गया, अब उसको कोई ख़तरा नहीं है, न कब्र का अजाब है, न मैदान मैशर का अजाब है, न दाइमी दौज़ख जहन्नम है। और जिसने मेरी तकज़ीब की, मुझे नहीं माना नबी, मेरी बात की तस्दीक नहीं की, और ऐसे ही जैसे ज़िंदगी गुजारा था वैसे ज़िंदगी गुजारता रहा, और जिस कुफ्र शिर्क में था उसी में रहा, यहाँ तक कि मौत का वक्त हुआ, क्या उस वक्त उसने कलमा पढ़ा, फरिश्तों से कहा मैं कलमा पढ़ लेता हूँ, मुझे मोहलत दे दीजिए, न मोहलत मिली और न उसके ईमान को कबूल किया गया। ये आपने मिसाल के ज़रिए से समझाया
कि मेरी मिसाल ऐसी है, तो मिसाल वाजह हो गई कि नहीं? और आपने फरमाया मैं नज़रुल उरियान हूँ। क्या नज़रुल उरियान के माने? तुम मुखलिस हो और अल्लाह से डराने, अल्लाह की जानिब से डराने वाला हूँ। गोया अल्लाह ने मुझे भेजा है, अल्लाह ने मुझे भेजा है ताकि लोगों को बता दो कि मरने के बाद ये चीज़ें पेश आने वाली हैं। चूँकि इसमें भी किताब सुन्नत का बाब है, ये बाब एहतसाम बिल किताब सुन्नत, इससे ये मालूम हुआ कि जो आदमी किताब सुन्नत पर अमल कर लेगा वो दोज़ख़ के आग से बच जाएगा और हमेशा की जन्नत में वो दाखिल हो जाएगा। ये मिसाल के ज़रिए से आपने समझाया कि मेरी मिसाल उसी शख्स की है जिसने ऐसा काम किया। वान अबी हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلي كمثل رجل استوقد نارا فلما أضاءت ما حولها جعل الفراش وهذه الدواب التي تقع في النار يقعن فيها وجعل يحجزهن ويغلبنه فيتقحمن فيها فأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تقحمون فيها هذه رواية البخاري والمسلم نحوها وقال في آخرها قال فذلك مثلي ومثلكم أنا آخذ بحجزكم عن النار هلم عن النار فتغلبوني تقحمون فيها متفق علیہ۔ یہ روایت بھی متفق علیہ ہے، پہلے اس کا ترجمہ ہے اس کے بعد اس کی تشریح آئے گی۔ یہ بھی مثال ہے، یہ تمثیل بیان کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، فرمایا کہ میری مثال اس شخص کی مثال ہے جس نے آگ روشن کی۔ کیا آگ روشن کی؟ آگ جلایا، چنانچہ جب آگ خوب روشن ہو گئی اور آگ نے چاروں طرف روشنی پھیلا دی تو پروانے اور دوسرے وہ جاندار جو اڑ کے آتے ہیں اور آگ میں گر گر کے مر جاتے ہیں، جل جاتے ہیں، تو پروانے آ کر اس میں گرنے لگے۔ تو جو آگ روشن کرنے والا شخص ہے اس نے ان پروانوں کو روکنا شروع کیا، لیکن وہ رکے نہیں، وہ غالب آئے، کوئی ادھر سے آیا، کوئی ادھر سے آیا، وہ ادھر سے ان کو روک رہا کہ اس میں مت جاؤ، تم جل جاؤ گے، لیکن وہ بہرحال وہ زبردستی کر کے آگ میں آ گئے اور جلنے لگے۔ تو فرمایا کہ اسی طرح میری مثال ہے، میں تمہاری کمرے پکڑتا ہوں، کمر پکڑ کے تم کو آگ سے دور کو کرتا ہوں، روکنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن تم مانتے نہیں ہو، زبردستی آگ میں گر رہے ہو۔ اور مسلم کے آخر میں یہ ہے کہ میری اور تمہاری مثال ایسی ہے جیسے کمرے پکڑ کے ہوئے تمہیں آگ سے بچاؤں اور یہ کہتا ہوں کہ میری طرف آؤ، یعنی بچو، آ جاؤ، دوزخ سے بچو، لیکن تم مجھ پر غالب آتے ہو اور آگ میں گر پڑتے ہو۔ یہ ایک دوسری مثال دے دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ کیا فرمایا؟ فرمایا کہ اس کا خلاصہ یہ ہے، رات کا اندھیرا تھا، کیا رات کا اندھیرا تھا، بہت زیادہ اندھیرا، تو اس میں ایک شخص آیا، اس نے کہا بھائی مجھے یہاں آگ جلانی ہے، کیا اندھیرا ختم ہو جائے، اندھیرا ختم ہو جائے۔ تو جو ہی آگ جلانی شروع کر دی تو جو پتنگے ہوتے ہیں، وہ پروانے ہوتے ہیں، وہ تو آگ کے عاشق ہیں، چراغ کے ارد گرد وہ آ جاتے ہیں، تو وہ آ گئے اور اس میں گرنے لگے۔ تو وہ جو آگ جلانے والا تھا اس نے کوشش کی کہ یہ آگ وہ اس میں نہ آئے اس میں، لیکن وہ پھر بھی آ گئے اور گرتے رہے، تو غالب آ گئے۔ وہ اکیلا آدمی تھا اور جانور بہت تھے، پرندے، وہ جو کیڑے مکوڑے وہ بہت ادھر بھی آ رہے تھے۔ یہ آپ نے مثال دے دی۔ اس مثال کا مقصد کیا ہے؟ مقصد تو یہ ہے کہ دنیا میں اندھیرا تھا، کیا تھا؟ اندھیرا تھا بالکل، اور لوگ پہچانتے ہی نہیں تھے اپنے مولا حقیقی کو، نہ معلوم تھا ہم کہاں سے آئے، کیوں آئے، کہاں جانا ہے۔ تو کفر کا اندھیرا، شرک کا اندھیرا، ظلم کا اندھیرا، بات سمجھ گئی؟ یہ سارے اندھیرے تھے۔ جیسے ایک خواب بھی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک موقع پر، فرمایا کہ اے صحابہ آپ کو معلوم ہے میں کون ہوں؟ صحابہ نے عرض کیا ہمیں معلوم نہیں۔ فرمایا میں وہی ہوں، ابراہیم علیہ السلام جب خانہ کعبہ کی تعمیر فرما رہے تھے، دعا مانگ رہے تھے، یا اللہ
इस ज़ुर्रियत में एक अजीमुशान नबी भेज देना जो इनकी हिदायत करे। यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुल किताब वल हिकमा व युज़क्कीहिम, इनका तज़किया करेगा, इनको किताब हिकमत सिखाएगा। ये दुआ मांगी थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब आप खाने काबे की तामीर फरमा रहे थे। ये कुरान पाक में ये दुआ है। तो फरमाया कि जिस शख्स के लिए वो दुआ कर रहे थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम का, वो मैं ही हूँ। क्या हजूर ने फरमाया? वो मैं हूँ। इन्हें मेरे लिए दुआ कर रहे थे कि इस उम्मत के अंदर एक भेज दीजिए, एक रसूल अजीमुशान। फिर फरमाया कि ईसा अलैहिस्सलाम मुझसे पहले 500-600 साल तशरीफ लाए, उन्होंने बशारत सुनाई थी बनी इसराइल को, ए बनी इसराइल मेरे बाद में एक नबी आने वाला अजीमुशान, या ती मिन बाद इस्मु अहमद। तो फरमाया कि वो बशारत मेरे बारे में थी। किसके बारे में? यानी 500-600 साल पहले अल्लाह ने एक मुनादी को भेजा, ऐलान करने वाले को, ऐलान कर लिया उसने बनी इसराइल के अंदर कि एक अजीमुशान नबी आने वाला है, उस वक्त उन पर ईमान लाना जो भी लोग उस वक्त जिंदा होंगे। तीसरा, आपने फरमाया मैं अपनी वालिदा का ख्वाब हूँ। तो सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी वालिदा मोहतरमा ने क्या ख्वाब देखा था? फरमाया कि मेरी वालिदा ने ख्वाब देखा था कि अंधेरा है, क्या जैसे रात के वक्त अंधेरा होता है, कहीं रोशनी नहीं है, कुछ भी नहीं है, अचानक उनके वजूद से एक नूर जाहिर हुआ और वो नूर फैलता गया, फैलता गया, फैलता गया, फैलता गया, यहाँ तक मुल्कों मुल्कों में पहुँचा। तो फरमाया कि मैं मक्के शरीफ में थी, ये वालिदा मोहतरमा फरमा रही, मैं मक्के शरीफ में थी और ये नूर इतना दूर गया, ये मुल्क शाम तक पहुँच गया। कहाँ? मुल्क शाम, फलस्तीन। तो कहाँ? मुझे ख्वाब में जब मैंने ऐसे देखा उस नूर में, तो मुझे वहाँ के मकानात नज़र आए। क्या है? जब आप अंधेरे में जब आप बैटरी लगाते हैं ना ऐसे, ज़ाहिर सी बात है जो बैटरी तरफ बहुत तेज़ हो तो दूर तक जाएगी, यूँ दूर से नज़र चीज़ें नज़र आती हैं। बहरहाल वो ख्वाब था और ख्वाब में वो नूर उन्हें देखा, कहाँ वो रोशन हो गए वो मकानात, वहाँ तक नूर फैला। फरमाया कि वो ख्वाब में ही हूँ। वो ख्वाब मतलब तो ये है कि जिसकी वजह से वो अंधेरा सारा दूर हो गया और ये नूर सिर्फ जज़ीरे अरब में नहीं रहा, ये शाम तक पहुँचा। कहाँ? मुल्क शाम तक। वो मैं ही हूँ। तो बहरा आपने फरमाया दुनिया में अंधेरा था और मैंने रोशनी जलाई, यानी आग जलाई। यहाँ आग से मुराद ज़ाहिरी आग नहीं, यहाँ मुराद है नूर और रोशनी, यानी कुरान पाक और सुन्नत। फरमाया कि अब मैंने जब इसको वाजह किया, क्या तो जिस तरह से अंधेरे में आग जलाते हैं तो दूर दूर की चीज़ें नज़र आती हैं ना, आग जलाई नज़र तो आएगा आएगा, ये पता चलेगा ये रस्सी है, ये सांप है ना, ये पत्थर है, ये गोबर है, ये फलान चीज़ है, ये नुकसान देने वाली चीज़ है, ये नफ़ा देने वाली चीज़ है, ये सारी चीज़ें नज़र आ जाएंगी, अब रोशनी हो जाएगी। फरमाया कि मैं रोशनी लेकर आया हूँ। क्या? मैं रोशनी लेकर आया हूँ, मैं नूर लेकर आया हूँ। तो इस नूर ने सबको वाजह कर दिया, इसने बताया ये हराम है, ये हलाल है, ये जायज़ है, ये नाजायज़ है, इससे अल्लाह राज़ी हैं, इससे अल्लाह नाराज़ हैं। तो हकूक बताए, इसके ये हकूक हैं, इसके ये हकूक है, ये करना ये मत करना। तो मैंने इतना वाजह किया, इतना वाजह, जैसे रोशनी आती है और वो रोशनी जो अंधेरे को दूर करके हर चीज़ को नुमाया करती है, मैंने हर चीज़ को नुमाया किया। क्या किया? लेकिन इसके बावजूद जिस तरह से वो परिंदे आते हैं, वो कीड़े मकोड़े परवाने, वो आते हैं वो आग में गिर जाते हैं, ऐसे ही मेरी उम्मत उन हराम लज्जतों में गिर जाती है, उन हराम कामों में मुब्तला होती है। हालांकि मैं फरमा रहा हूँ कि ये मत करो, ये तुमको नुकसान पहुँचा देगी, ये चीज़ शराब मत पियो, ये शराब तुमको नुकसान दे देगी, जुआ मत खेलो, रिश्वत मत ले लो, बात समझो, सूद मत खाओ, जुल्म मत करो, मैं कह रहा हूँ ये आग है, ये आग है, अल्लाह की नाफरमानी मत करो, क्या तुम जल जाओगे, तुम ख़त्म हो जाओगे। लेकिन लोग मानते नहीं, लोग मानते नहीं। या ऐसे ही मैं उनको बताता हूँ कि तुम कुफर को छोड़ दो, शिर्क को छोड़ दो, तुम मुवहिद बन जाओ, अल्लाह के इबादत करने वाले बन जाओ, वो वहदहु ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं है। लेकिन लोग मुझ पर गालिब आते हैं, मेरी तालीमात को मिटाना चाहते हैं, इसीलिए तो जंगें हो रही थी ना, उसमें बदर भी हुआ, उहद भी हुआ, वही तो थे जिन लोगों का आवाज़ पढ़ते थे, वही तो जंग करने के लिए आए। एक मौके पर एक सहाबी ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ख्वाब देखा है जमाने जाहिलियत में, जमाने जाहिलियत क्या कहिए, इस्लाम के इब्तदाई दौर में, किसमें? इब्तदाई दौर में। लेकिन उसे कलमा नहीं पढ़ा, जंगों में बाकायदा आगे आगे होता था, बदर में आगे था, उहद में आगे था, और था बड़ा बहादुर तूफानी, ईमान नहीं कबूल करता था, तकरीबन
जो फतेह मक्का हुआ, कहा फतेह मक्का, उसी के आसपास उन्होंने इस्लाम कबूल किया है, सुलह हुदैबिया के बाद या फतेह मक्का में कुछ ऐसा ही। बहरहाल तो है हज़रत खालिद, हज़रत खालिद इब्न वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो तो उन्होंने ख्वाब सुनाया। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ख्वाब देखा है, बहुत साल हो गए। कहा क्या? कहा मैंने देखा कि एक आग जल रही है, बहुत भयानक खतरनाक आग, तो और बहुत गहराई में है। क्या जैसे ऐसे ऐसे चलते हैं ना तो आग इस खतरनाक गहराई आ रही है, ऐसे खतरनाक गहराई है, उसमें आग बहुत है, वह कि आसमान से बातें कर रही है वो आग, इतनी उसकी लिपटें हैं। कहा कि लोग आ रहे हैं वो उसमें छलांगे मार रहे हैं, लेकिन एक शख्स को मैंने देखा, ख्वाब में ध्यान नहीं रहा वो कौन था, तो वो उनको वापस करता था। क्या वो ऐसे अपने हाथ फैला के उनको पकड़ता था, वापस करता था, भाई वापस जाओ, मर जाओगे, जल जाओगे, खतरनाक आग है, समझते क्यों नहीं हो, ये क्या काम हरकतें कर रहे हो। लेकिन वो लोग उसके ऊपर गालिब आते हैं, क्या कोई धक्का देता है और चला जाता है, कोई इधर से भागता है, कोई इधर से भागता है। हजरत मैं भी उन्हीं में था, क्या मैं भी उन्हीं लोगों में था जो आ रहे थे और छलांगे मार रहे थे। तो वो जो शख्स था, तो मुझे याद नहीं है ख्वाब में उसकी शक्ल तो नहीं देखी, क्या देखा, किस तरह ख्वाब देखा, पहचाना नहीं। तक उसने मुझे ऐसे पकड़ा कमर से, किससे, मैं जा रहा था, वो आ गया पीछे से दौड़ के, उसने ऐसे दोनों हाथों से मेरी कमर पकड़ ली, मैंने बहुत जोर लगाया, उसने छोड़ा नहीं, उसने यहाँ तक उसने मुझे वापस कर दिया, मुड़ा दिया वहां से, मैं बिल्कुल किनारे के करीब था। ये उसने ख्वाब सुनाया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खालिद तुमको मालूम है वो आग कौन सी थी? कहा वो जहन्नम की आग थी। क्या कहा तुम्हें मालूम है कौन शख्स था जो तुमको पकड़ता था? मोहम्मद रसूलुल्लाह। वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम है, वो मैं हूँ जो तुम्हारी कमर को पकड़ पकड़ के तुमसे वापस ला रहा था जहन्नम के किनारे से, लेकिन तुम गालिब आए मुझ पर। क्या यानी अक्सर लोगों ने माना, उन्हें छलांगे मार मार के अपने आप को दोज़ख में डाल दिया। तो कुरान पाक में फरमा कुंत मला शफा हुफरत मिन नार फन कदक मिना, अरे लोगो तुम जहन्नम के किनारे पर पहुंच चुके थे, क्या बिल्कुल अब मरने की देर थी, वो मैं था। हाँ तो ये वही रिवायत है कि आपने फरमाया कि मैं बहुत कोशिश करता हूँ लेकिन लोग मुझ पर गालिब आ रहे हैं। क्या रहे हैं? गालिब, मान नहीं रहे हैं फिर भी दोज़ख में जा रहे हैं। तो यह असल वजह है कि अल्लाह के नबी सब तरह तरह से समझाना चाहते थे उम्मत को। कभी तो कहा मैंने नज़री उरियान हूँ, मैं साफ साफ बताया समझाने वाला हूँ कि अपने आप बचाव कर लो दोज़ख की आग से, और लश्कर आ रहा है वहाँ, मुराद फरिश्तों का लश्कर, किनका? जी ज़बानिया, यहाँ तो ज़ाहरी लश्कर है, वहाँ मुराद है सनदुज़बान, ये फरिश्तों का लश्कर होगा। अल्लाह अकबर, एक एक फरिश्ता ऐसा होगा, हदीस में है कि जब जहन्नमी को अलग कर दिया जाएगा तो फिर वो आएगा, हुक्म होगा कि इन जहन्नमी को जहन्नम में डालो, तो एक फरिश्ता अपना हाथ खोलेगा ऐसे एक बाजू, तो यूं ले जाएगा 70,000 को एक मरतबा। कितने? जी ये तफसीर मज़हरी में ये रिवायत मौजूद है उस आयत के तहत, या अय्युहन्ना या अय्युल्लज़ीना आमनु क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा अलैहा मलाइकतुन ग़िलाज़ुन शिदाद। तो शिदाद की तफसीर में ये लिखा है एक हाथ ऐसे ले जाएगा 70,000 को, किनको? तो ये तरह तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझाना चाहते हैं अपनी उम्मत को कि तुम अपना नुकसान मत करो। क्योंकि इसमें भी ये फरमाया कि जिसने मेरी बात मान ली, जिसने मेरी बात मान ली और अपने आप को बचा लिया, और महरमात से अपने आप को बचा लिया, गुनाहों से अपने आप को बचा लिया, वो बच गया वो। लेकिन जिसने मेरी बात नहीं मानी और आगे उसने छलांग मार ली, तो वो जाने और उसका काम जाने, उसने माना नहीं और आगे वो आ गए और उसमें क्या कहा होगी, जल गई उसी में। तो बहरहाल इसमें ये फरमाया कि मैं कोशिश करता हूँ तुमको बचाने की, लेकिन लोग तुम बचने का कोई वो नहीं है।